धड़कत तो है दिला हम नहीं है। कहाँ लेके गए अरे यार? हाँ उठाई था यार, तू तो यार एकदम से कहाँ गया? हाँ उठाई था यार, तू तो यार एकदम से कहाँ गया? चलो देखो, मैं नहीं संभाल पा रहा हूँ, तुम ही देखो उसको। हाँ ठीक है डॉक्टर साहब, चलिए। चलो एक रखो तो बताइए। चेक करो। अरे यार पापा बहुत थोड़ी देर के खाए। अरे यार चेक कर। अरे यार तुम कहाँ उड़ रहे हो यार? इधर उधर तुम उसको चेक करने को बोला। ये कैसी खासियत, इसी वजह से आप परेशान रहते थे ना, गायब हो गया। तो यार वन तो चेक करे पागल हो गए। अबे पागल हो गए ना, डॉक्टर से पूछेंगे आपको बताते हैं नहीं। डांस कराओ तो अबे हमारे कान के नीचे क्या कर रहा है? क्या कर रहा है यार पापा? तुम इलाज करने आए हो जिसके साथ जो है। अरे इसको निकाल, पेट पे मत चेक करो। तेरी गर्मी में निकाल दूंगा। लेट अरे यहाँ पे पड़ा है, इसको चेक करो पहले। सूखा है बोला था ना कि बहुत परेशान करता है। लेटा। अबे तू पागल वागल है का? मरीज है कि पागल है? यार डॉक्टर आई से खसिया ठीक कर दी। बड़ा झुनझुनिया खांसी है, तनी बढ़िया चेक करियो। अरे दिमागवा तो सही घुटना हुआ है। अरे आप तुम इलाज कर यार, नहीं इलाज करेंगे तुम्हारा यार। चलो अरे डॉक्टर साहब तू कहाँ? अरे यार ये परेशान कर दिया। अरे सारे ते चेक करके डॉक्टर साहब का दे। अरे तुम बाप बेटे परेशान कर दिया यार। चेक करा धड़कत तो है दिला हम नहीं है। वंदे काहे परेशान करे आपको पापा? अरे गलती हुई यार। अरे यार चाचा इलाज करवा लो यार, इलाज करवा लो चलो यार। चेकअप कराओ, चलो कहाँ गए पापा? पीछे पड़ा कहाँ गए पापा? कहाँ लेके गए? अरे यार मैं बाहर से बुलाया था भाई उनको यार। हम कहा जाने, डॉक्टर साहब पता नहीं कहाँ लेके चला कसम गए। से पूरा हॉस्पिटल अपने सर पे उठा के रखा है यार। यार तुम्हारा बाप तो एकदम से बेइज्जत करा देगा यार। मैं बाहर से बुला के लाया था भाई। अरे डॉक्टर साहब हम कहा करी हुए अपने खासा तो हम कहा अरे यार पापा ये कहाँ कैसे यार? भाई ये दोनों क्या रचा के आए भाई? भाई हमारा मामला तो फिट हो गया। अब तो का जो करे होकर हमारे बोर्ड तक जल्दी हम निकली चली। अरे